हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल हेल्थ भारत ज्ञान। फ्रेंड्स, आज मैं आपको इस वीडियो में खांसी के कुछ घरेलू इलाज बताने जा रही हूँ। तो आइए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। शहद एक बहुत ही गुणकारी पदार्थ है। ये खांसी में बहुत लाभदायक है, जो आपके घर में आसानी से उपलब्ध हो जाता है। आप शहद को 2 चम्मच लेकर और उसमें अदरक का 1 चम्मच रस मिलाएं और एक दिन में 2 से 3 बार पी लीजिए। यह आपकी खांसी को दूर करने में मदद करता है। अदरक भी एक बहुत ही अच्छा गुणकारी एंटीऑक्सीडेंट है, जिसका रेगुलर उपयोग करने से हमारे शरीर के विषैले तत्व शरीर से बाहर निकलते हैं। शरीर में जमा कफ निकालने में सहायता मिलती है और आपकी खांसी को भी दूर भगाता है। पानी में 3 चम्मच बारीक कटा अदरक और 1 चम्मच सूखा पुदीना डालकर उबालें और इसको ठंडा होने दें। इसके बाद इसमें शहद मिलाएं। अब ये मिश्रण बनकर तैयार हो जाएगा और हर रोज 1 चम्मच पी लीजिए। आपके खांसी को दूर करने का एक कारगर उपाय है काली मिर्च। काली मिर्च भी एक बहुत ही गुणकारी पदार्थ है, जो हमारी रसोई में आसानी से पाया जाता है और आप कई तरीके से अपने जीवन में उपयोग कर सकते हैं। जैसे कि आप काली मिर्च की चाय बनाकर इसको उपयोग में ला सकते हैं और गंभीर से गंभीर खांसी को दूर करने के लिए 1 कप गर्म पानी लीजिए और इसमें काली मिर्च का पाउडर बिल्कुल कम मात्रा में मिलाइए और साथ में 2 चम्मच शहद मिला दीजिए। हर रोज दिन में 1 से 2 बार इस चाय का सेवन कीजिए, जिससे आपकी खांसी दूर हो जाएगी। हल्दी बहुत ही गुणकारी और एंटीऑक्सीडेंट पदार्थ है, जो हमारी रसोई में आसानी से मिल जाता है। हल्दी का नियमित सेवन करने से आप बहुत ही लोगों से रोग मुक्त हो जाते हैं। आम खांसी और काली खांसी को दूर करने के लिए 1 गिलास गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी पाउडर मिला लें और हर रोज दिन में या रात में इसका सेवन करें। इसका सेवन करने से आपकी खांसी दूर करने में जल्द से जल्द आराम मिलेगा। उम्मीद है दोस्तों, आपको ये हेल्थ संबंधित जानकारी जरूर पसंद आई होगी। मैं फिर मिलूंगी ऐसी ही एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।